क्या आप यकीन करेंगे? कुछ लोगों ने थोड़े से पैसों के लिए दवा में जहर मिला दिया। वो दवा जो बच्चों की जान बचाने के लिए दी जाती है, उसी ने दर्जनों मासूम जिंदगियां निगल ली। मध्य प्रदेश के उज्जैन और महाराष्ट्र के नागपुर में कई घरों से बच्चों की हंसी हमेशा के लिए खामोश हो गई। माएँ अब भी अस्पताल के बाहर रो रही हैं, क्योंकि किसी के लालच ने उनके जान के टुकड़ों को छीन लिया। ये इंसान नहीं, दरिंदे हैं जो अपने जीभ के लिए इंसानियत तक बेच देते हैं। आखिर क्या मिला उन्हें इस लालच से? किसी और की मौत से कमाया गया पैसा कभी सुख नहीं देता, सिर्फ श्राप बनकर लौटता है। ऐसे ही एक दरिंदे की कहानी जानने के लिए पूरा वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक पर देखें, क्योंकि लालच का जहर आज भी जिंदा है।